पीछे देखो सब लोग लो मारेगा इसको पकड़ लॉक कर चला फॉरवर्ड गाइस फॉरवर्ड फास्ट और तेज चलाओ फास्ट चलाओ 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 ये मजा आ गया चलाओ और तेज एक साथ चलाओ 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 ना डर क्यों रहे हो चलाओ स्टॉप इधर देखो कैमरे की तरफ हेलो करो हेलो फॉरवर्ड करो फॉरवर्ड करो खुलने तो कोई नहीं होगा चलाओ चलाओ यार दिख तो रहे सही आ रहा हेलो गाइस आप लोग कैफे के लिए कौन बोलोगे गाड़ी में कैफे के लिए यहाँ पे कैफे है ये अच्छा कैफे यहाँ पे भी और साइड वाला चलाने को नहीं बोला भैया इसका रास्ता कहाँ से इधर सब लोग पीछे आ रहा बोलो लाउडली गंगे मैया की इनको क्या हो गया भैया इधर क्या हो गया खुल गया इधर देखो हेलो वो सब रहने दो एक ही जगह है अभी नहीं अभी नहीं अभी नहीं अभी नहीं जैसे मुझे से कूदो इधर देखो पीछे इधर पीछे देखो ओके रेडी हो कूदने के लिए ओके 1 2 3 गो रिलैक्स हेलो भाई काय कर रही है रस्सी पकड़ के रुक गया इधर देखो हेलो पकड़ के रखना मैडम आप इधर इनको बोलो इधर देखो मैडम इधर देखो अभी हेलो ठीक हो आप मजा आ रहा है आपको बहुत मजा आ रहा है पैर चलाओ पीछे पैर नीचे चलाओ पैर चलाओ पीछे चलो हाँ ऐसे नहीं छूटेगा ढीला छोड़ दो बॉडी कुछ नहीं होगा हेलो छोड़ दो कुछ नहीं होगा क्या नाम है आपका गगन कैसा लग रहा है बढ़िया लग रहा है बहुत शानदार आपको क्या लग रहा है अच्छा लग रहा है वो ठंडा पानी है ठंडा है गर्म हो जाएगा कोई बात नहीं संदेश संदेश बहुत औसम लग रहा है मेहुल लालवानी बहुत औसम है भैया ये नया प्लेयर है हमारा आप इनके पीछे आओ जैकेट पकड़ो इनकी जैकेट पकड़ के पीछे उनके इनके पीछे आओ इतना खतरों से खेलता हूं यार इतना खेल लिया किसके आना है भैया आप आओ इनकी जैकेट इनके पीछे आओ किसके काजल इनकी जैकेट पकड़ लो बस रस्सी मत पकड़ो जैकेट पकड़ के रखो बस आप ये जाओ इनकी लड़की
बस बस ऐसे हो जाना। हाथ नहीं छोड़ना, हाथ नहीं छोड़ना, हाथ नहीं छोड़ना। अबे तू हाथ पकड़। अरे मैं आप लोगों को वीडियो सही आ रहा है ना, इसीलिए बोल रहा हूँ। आप लोग नहीं अंदर नहीं जाना। घबरू कुछ नहीं होता है। ये तुम्हारे ग्रुप में सबसे ट्रिप हो गई है लड़की। अभी तो बाहर है, अभी गो। स्विमिंग आती है आपको? अरे वाह यार, अपने को नहीं आती। चलो संदेश हस्ती मत छोड़ना। पीछे जाओ खींच के। दुआ उसको नहीं नीचे। मेरे को भी नहीं भैया। दुआ दो। ये तो इसको तो डुबाई दो पक्का। यार बीच में उससे डुबा। मैं उन मेरी रस्सी छूट गई। क्या खून पड़ रहा है। क्या बात है। ओके गाइस, चलो अब ऊपर आना है, ऊपर आना है सब लोग। आप दोनों हेलो। कान तक पानी आना चाहिए। आ जाओ भैया, पानी आना चाहिए। बना जाओ। कैसा लग रहा है? भैया यार थोड़ी देर रैपिड आ रहा है। तेज चलाओ गाइस, तेज चलाओ। फास्ट फास्ट फास्ट। फॉरवर्ड। उधर एक अमिताभ बच्चन का भी है, फ्लैट है वो। फ्लैट है। हाँ, बैक पेडल। ठीक है, सीधी है। इधर देखो, पीछे देखो गाइस, कैमरे में दिखा लो। नहीं क्या कि बैक पेडल में। अभी फॉरवर्ड करेंगे, चलाओ फॉरवर्ड। Come on, forward guys, forward, come on. Okay, stop guys, stop. पीछे देखें कैमरे, पीछे सब लोग पीछे। एक वीडियो पीछे की भी बना लो, पीछे भैया एक वीडियो आगे से बना लूँ मैं। बनाएंगे आगे से, नहीं यहाँ से बोल दो। आगे से बनाते हैं पूरा व्यू आ जाए पीछे का। हाँ जब पीछे भी नहीं, ऐसी चलाए। रुक जाओ, आगे से बना रहे हो। मैम थोड़ा साइड, थोड़ा सा साइड, थोड़ा सा बस। ये हो गया। आप रखो ना पैर। मैम रस्सी छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं। अब जब रैपिड आएगा तो हाथ हिलाओ सब। हेलो, गंगा मैया की। चलो गाइस, फॉरवर्ड करेंगे सब लोग एक साथ, फॉरवर्ड। आ रहे भी हम पूरे सब आ रहे हो। चलो रोडीज में चला जाऊंगा अब मैं। रिवर राफ्टिंग तो आती है। एक टास्क तो कर ही लूंगा। पीछे व्यू आ रहा है पूरा। आवाज भी ठीक है। छोड़ आगे का व्यू देख आगे। यही
तेज चलाओ तेज चलाओ तेज चलाओ तेज चला फटाफट। भैया उतर जाए। अभी नहीं बता देंगे। हाथ पकड़ो एक दूसरे का हाथ पकड़ो। रस्सी छोड़ दो मैम रस्सी छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं है। हाथ पकड़ लो, ऊपर आ जाओगे, कुछ नहीं होगा। भैया हम सबकी लाइफ आपके हाथ में है। एक बार इधर देखो, कैमरे की तरफ देखो, एक बार हाई करो। 1 2 3 कूदा। अरे ऐसे नहीं, हाथ मत छोड़ना, हाथ मत छोड़ना भाई। हाथ मत छोड़ना, हाथ मत छोड़ना। पापा ने बोला था हाथ मत छोड़ना, साथ मत छोड़ना। बल्ले अब उसके आगे चलो आगे चलो, आगे नहीं आना है, आगे चलो आगे चलो। इधर बोट क्लोज आओ, क्लोज आओ। पुल इट डाउन डाउन कम ऑन, एक करके आते रहो। इस साइड किस साइड? अरे किधर भी आ जाओ, कैमरे में इधर आ दो, कहीं भी आ जाओ पर कैमरे में जरूर जाएगा। इधर को लो। सौरभ आ जाओ गाइस, ऊपर आ जाओ। आपको टेक्निक पता चल गई ना। रस्सी नहीं चलाओ फॉरवर्ड गाइस, फॉरवर्ड चलाओ, फॉरवर्ड कम ऑन, फॉरवर्ड। चलो कैमरा देख लो, एक बार लास्ट बार कैमरा देख लो। हाई करो, कैमरे में देखो। यही लोग है मेरा। अरे बातें मत करो, चलाओ फॉरवर्ड, चलाओ तेज चलाओ। फास्ट गाइस, फास्ट चलाओ, फास्ट। अरे तेज चलाओ यार, तेज चलाओ। फास्ट चलाओ भाई, तेज चलाओ। Stop! Forward! Stop guys! Stop! खड़े हो जाओ सब लोग, खड़े हो जाओ। खड़े तो हो जाओ। सब लोग पीछे कैमरे में लो। बैठ जाओ। इधर हो गए, पीछे देखो सब लोग। लो ग्रुप मारेगा इसको, पकड़ लॉक कर। चला फॉरवर्ड गाइस, फॉरवर्ड जाओ। अभी रुक जाएगी, मैं थोड़ा फॉरवर्ड करूँ। इधर देखेंगे सब लोग एक बार। चलो गाइस, ओके वाओ, रेडियो 1 2 3 स्टार्ट। फास्ट करो, फास्ट में खींच के लो पूरा आगे से। और तेज चलाओ, आगे वाले भैया तेज चलाओ। अरे फॉरवर्ड आप उल्टा ही चलाना है उन्हें। फॉरवर्ड तेज चलाओ और तेज। फास्ट चलाओ और तेज। ध्यान से। अरे चलो। स्टॉप।
खत्म हो गया तुम्हारा। स्टॉप स्टॉप, मसाला खत्म। चला फाउट करो, चला मसाला खत्म हो। हाँ हाँ कूदो। एक ही करके कूदो, एक ही करके ओए सुन तो, पीछे पूरा पीछे, और पैर ऊपर कर दे, फ्लोट कर दे, फ्लोट कर दे, गगन फ्लोट कर। कहाँ तक पानी आना चाहिए? वीडियो ले लो। रस्सी तो नहीं पकड़ना ना, रस्सी पकड़ के जम्मू। पकड़ के लगाओ, रस्सी पकड़ के लगा। फ्लोट कर पूरा ऊपर कर, बॉडी वेट ऊपर कर दे अपना। हाँ फ्लोट छोड़ दे, बस अब ले ली थी वीडियो। भैया एक वीडियो, ये वीडियो ले ली थी। ये कौन सा झूला है? ये राम झूला है। बोलिए गंगा मैया की जय। इस व्यू की जय। पीछे देखो, भैया वो जी को वो बना दो पूरा। पीछे तो देखो। अबे सुन तो, पीछे हो जाना पूरा, हाथ छोड़, ऐसे छोड़ दे, पीछे हो जा, हाथ छोड़ दे, छोड़ तो दे, हेलमेट थोड़ा ऊपर करो। नहीं होगा। अबे पैर लॉक कर, बोर्ड पे पैर लॉक कर, पहले बोर्ड है ना, बोर्ड पे पैर ऊपर कर दे, पूरा पैर ऊपर कर, हाथ छोड़, मेरे को पैर ऊपर कर, ठीक है ना, पीछे कुछ नहीं होगा, नहीं तैर रहा है। क्या? चलो मैं फॉरवर्ड कर रहा हूँ। मजा आ रहा है, मजा आ रहा है। नीचे हो जा, कान तक पानी। तेरे पैर पीछे आ गए क्या? अच्छा ठीक है, मुझे लगा मगरमच्छ आ गया। क्या? कैमरा ऑफ होने वाला है, लाइव चल रही है। वाह, हाय भाई, जो भी करना है। ये गाना ठीक है ना, लाउडली गाना आ रहा है। हेलो कैसा लग रहा है? Amazing, beautiful scene. Our guide is awesome. He is the best. Best moment He is of the my best life. in the Rishikesh. हेलो गाइस, You are the best. ओके तो गाना लगाओ एक सब लोग, चलो कमान। कौन सा था? कोई से भी दो से भी आता है। मलंग सी, रातें सुरंग सी, जाई उड़ान पे ना जाए क्यों, हिलाई मेरा जी आए, हेलो इधर हिलाई मेरा जी आए आए। जिंदगी ना मिलेगी दोबारा का। कौन सा? तो गाना कोई सा भी। अभी एक आध गाना बता। अच्छा हेलो, अभी तुम्हारा गाना खत्म होने वाला है। जल्दी। मेरे को नहीं आता। अबे संदेश ओ गगन, हेलो भाई, खत्म। हेलो भाई, हाँ भाई, भैया ऐसे ही ले चलो ना, सुनो ना, ऐसे ही ले चलो ना।